क्या नाम है सर आपका? करण राज। करण सर, आपने क्या परचेज किया हमारे यहाँ से? मैंने फ़ोन लिया है इन्फिनिक्स का। ये करण सर हैं और फेस 3 से आए हैं। इन्होंने इन्फिनिक्स का मोबाइल लिया है Note 50S। कितने गिफ्ट मिले सर आपको? 10। क्या क्या मिला गिफ्ट में? गिफ्ट में जो भी रखा है यही है। देखो, एक तो हमारा ये सेट मिला है और एक ये वाला सेट है, एक ये है, एक एक स्टैंड है। मोबाइल स्टैंड है, एक नेक बैंड है, एक वाटर बोतल है, एक इस बच्चे के लिए मिनी थार है और एक ये सेट है और एक ये हैंड फ्री है। इस तरह से इसको 10 गिफ्ट हम लोगों ने दिए हैं। कैसा लगा सर आपको मोबाइल परचेज करके? हैप्पी, बहुत अच्छा। क्या बोलना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स के लिए? मैं चाहता हूँ कि सब लोग आएँ और यहाँ दुकान पे मिले आके और एक एक फ़ोन खरीदें। क्या नाम है सर दुकान का? दुकान का नाम है NK ब्रो। कहाँ पे है सर ये शॉप? ये मयूर विहार फेस 3 में ही है। ठीक है सर, थैंक यू।